अब्दुल मकसीद भाई, ये आपका 66 न्यूटन मीटर वाली कॉर्डलेस ड्रिल है इनको कंपनी की। ये आपको चेक करवा रहे हैं, ठीक है जी। इसके साथ 2 बैटरी चार्जर होते हैं। इसके अंदर वेरिएबल स्पीड, वेरिएबल पावर, उसके अलावा स्क्रू टाइट करने का मोड भी होता है, और लोहे लकड़ी में सुराख करने का मोड भी है, और हैमर का मोड भी है, जिसे आप द्वार में भी सुराख कर सकते हैं। ये हैवी ड्यूटी ड्रिल मशीन है। उसके अलावा इसके अंदर से एक ये डब्बी निकलती है, जिसके अंदर लोहे और लकड़ी में सुराख करने वाली बिट्स हैं, और 4 मुँह वाली, 1 मुँह वाली कुछ बिट्स हैं, और ये इसके अंदर से बिट्स निकलती हैं दीवार में सुराख करने के लिए, ठीक है। ये गट्टी पेच का सुराख करने वाली बिट्स होती हैं। ये आपका पार्सल इस्लामाबाद का है। आपका पार्सल डिस्पैच कर रहे हैं, इंशाल्लाह 2 से 3 दिन के अंदर आप तक पहुँच जाएगा, ठीक है जी। जज़ाकल्लाह।